आज मैं बनाने लगी हूँ बहुत ही मज़ेदार सी चिकन टिक्का। ये चिकन टिक्का जब आप खुद ट्राई करेंगे तो आप खुद कहेंगे कि वाकई बहुत मज़ेदार बने थे। इसके लिए मैंने चिकन लिया, उसको मैंने कट लगा लिए हैं। अब मैंने यहाँ कुछ स्पाइसेस लिए हैं, इन सबको मैं ग्राइंड करूँगी, इनका एक मिक्सचर बनाएंगे, वो हम ऐड करेंगे। इसके अलावा मैंने कुछ स्पाइसेस और ऐड किए हैं, सबकी डिटेल में कैप्शन में मेंशन कर दूँगी, बस आपने थोड़ी सी पढ़ने की ज़हमत करनी है। इसके बाद इसको आपने मैरिनेट करना है। मैरिनेट करने के बाद इसको आपने तकरीबन 1-1.5 घंटे के लिए आपने फ्रीज़र करने के छोड़ देना है। इसके बाद आप ऑयल गर्म करें, ऑयल के अंदर अपने चिकन टिक्का ऐड करें। इनको 10 से 15 मिनट के लिए हमें दोनों साइड पे अच्छे से पकाना है। और ये लें जी, ये आपके मज़ेदार चिकन टिक्का रेडी हैं। इनको एंजॉय करें, खाएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।